सुनो मालिक, चलो बिल्लू भीख का मांगते बच्चा हैं, जो भी बिल्लू पैसा के मिलेगा वो मालिक आधा से आधा भीख बांटेंगे। मांगने चलो फिर के चलो। लिए कहता है। फिर दोनों जने भीख मांगने के लिए निकल जाते हैं। हाँ। फिर रास्ते में एक आदमी उन्हें भीख दे ये देता काला है। बच्चा नहीं दिख रहा, ये कहाँ चला गया? ए सीसीटीवी की औलाद, मेरा काला बच्चा कहाँ है? मुझे नहीं पता, बता रहा है कि नहीं? मालिक ले गया भीख मंगवाने। ठीक है जाओ। पैसा तो बहुत सारा मिल गया, ये लो 100 रुपए। 100 नहीं लेंगे, और दे दो, नहीं तो अच्छा नहीं होगा। जब साले गेंडे बिल्लू मेरे को ये बच्चे से पता जबरदस्ती भीख लगता है मंगवाएगा? तो नहीं वह बिल्लू, हम अपने जबरदस्ती नहीं मालिक कर रहे थे, पर वो खुद हमको काफी लेके गया था, गुस्सा उससे पूछ होता लो। है और अपने मालिक को मारने साले लगता है। मालिक ये बिल्लू का रहा। बच्चा